डक्की भाई यार चला जाएगा पाउंड में। ये चला गया अंदर, एक बेचारा मर गया। अब एक डक्की भाई है, 2 डक्स हैं। सुबह का टाइम, मीना, लाली, चिड़िया, कौवा सब अपनी खुराक ढूंढ रहे हैं। ये देखें लड़ाका वेड़ा। अब इसके नज़दीक जाऊंगा तो ये लड़ने की ट्राई करना शुरू कर देगा। ये देख बैठा है तब भी